आपने जिस व्यक्ति को फोन किया है वो एक वीआईपी व्यक्ति है। मैं उनकी सेक्रेटरी बोल रही हूँ। सर थोड़ी ही देर में आपसे बात करेंगे। कृपया बात करने में ध्यान रखें और सही शब्दों का प्रयोग करें। किसी भी प्रकार की जल्दबाजी न करें और थोड़ा इंतजार करें। सर अभी भी व्यस्त है, कृपया लाइन पे बने रहें या दोबारा फोन करें। धन्यवाद।